एक चीज बता देता हूँ, बहुत ही मस्त चीज है, मैं भी लेता हूँ। बेसन बेसन का 1-1.5 चम्मच लो, उसको अच्छे से पानी में ऐसे घोल दो, उसको फ्राई पैन में ही डाल के मिक्स करके उसको अग्नि पे चला दो और उसके अंदर 1 कप दूध डालो, उसको फिर पकाओ। दूध में जब वो पकता है ना, जो खीर जैसा हो जाए, उसमें कोई भी मीठा डालो जो आपको पसंद है, वो डाल के उसको पी लो रात को। सुबह आपका जो गला है ये इतना मस्त होगा, अच्छी आवाज निकलेगी। नोज का इन्फेक्शन, जिनको छींकें लग जाती हैं, 50-100 छींक मार देता है इंसान, पागलों की तरह दिमाग हो जाता है, ऐसे लोगों के लिए ये रात को अच्छी नींद लाने के लिए